वो थोड़ा ठीक हुआ, फिर वो खांसी चालू हो गई। गले में दर्द ठीक हुआ और खांसी शुरू, पेन थ्रोट। दर्द कितने दिन रहता था? 2-3 दिन रहा था खाली। फेरिंजाइटिस। Pain become disappear, became and cough remains. सूखा है ना? सूखी तो ठीक हो गई थी, उसके बाद दोबारा फिर वो वापस दर्द होने लग गया मौसम से, यानी गले में दर्द वापस हो गया। फिर वो वापस वो तेज खांसी हो गई और वो जैसे कफ वाली हो गई। अब कफ ठीक वो ठीक हुआ, लेकिन सूखी जैसे चलती बहुत तेज चलती है, नहीं इतनी तेज चलती आंखों में से आंसू आ जाते हैं, बहुत ज़्यादा तेज चलती। ड्यूरिंग कफिंग। और ये हर साल ही होता है, जैसे मौसम चेंज होता है ना सर्दी में, हल्की जैसे ठंड हुई तो बस वो चालू हो जाती है खांसी। चेंज ऑफ वेदर। तो अब अभी तो मौसम कैसे, आपको कैसे ये स्टडी कैसे हुई मौसम बदलेगा? क्योंकि 7 महीने से तो लगातार ही इसमें 2 मौसम बदल चुके। नहीं तो जैसे स्टार्टिंग हुई थी ना, तो स्टार्टिंग से थोड़ी हल्की हो लग गई थी, तो उस वक्त धीरे धीरे वो मिट गई, फिर वापस चालू हो गई। ऐसे। मतलब एक मौसम बदलता है तब एक बहुत तेजी हल्की से ठंड खांसी आती चालू होती है ना, उसी वक्त ही। फिर वो धीरे धीरे मौसम सेटल होता है, खांसी भी सेटल होने लगती है। हाँ, यही कह रहे हो ना? जैसे ही मौसम बदलता है ना, मतलब डॉक्टर की दवा वगैरह जांचें एक्सरे वगैरह सब करा लेते हैं, सब नॉर्मल निकलता है। तो उन्होंने बोला कि जैसे ही मौसम बदलता है तो आपको धुआं से, खुशबू से, इन सब से आपको परहेज करना पड़ेगा। तो वो लेते हैं, दवाई लेते हैं, तो लेकिन वो भी बहुत लंबे टाइम जाकर ठीक होती है खांसी। नहीं, पर आपने तो ये परहेज करके भी देख ली क्या सब? क्या ये परहेज करने से कोई इजाफा हो रहा है क्या, फायदा हो रहा है क्या? अब इस बार कुछ नहीं करना, इस बार तो खांसी लगातार होती जा रही है, लगातार बढ़ी रही है। तो इसको लंबा समय हो गया, और भी शायद 7 से ज्यादा महीने हो गए। नहीं ये अभी दिवाली तक से बाद ही हुई है, दिवाली के बाद से। उससे पहले सब नहीं, उससे चल रहा है। उससे पहले पहले पर होते हुए 3-4 साल हो गए ये क्रम। हाँ, मैं यही बोल रहा हूँ। हाँ, ये क्रम हाँ, 3-4 साल हो कैसे गए। होंगे आप? नहीं वो लगा 3-4 साल हो गए नहीं। परहेज तो खाली इस दौरान ही रखते हैं जब ये रहता है ना, बाकी फिर नहीं रहता। अब ये 3-4 साल पहले चाहिए मुझे। आप कैसे शुरू हुई थी खांसी में, याद है क्या आपको? वही गले में दर्द होता है हल्का सा। वो तो हर बार की हाँ, कहानी बस नहीं, तो उस टाइम क्या हुआ था कि गले में दर्द हुआ 3-4 साल पहले? ऐसा या पहले कुछ- बचपन से भी आपको नहीं, खांसी नहीं, जल्दी ऐसा- पकड़ती है? नहीं ऐसा कुछ कब से याद है आपको खांसी हो रही है वही बार बार, मोटा मोटा? 4-5 साल तो ही। हाँ, इतना ही है बस। इससे पहले तो ऐसा कुछ नहीं था। 4-5 साल पहले सर्दियों में शुरू हुई थी क्या? बस सर्दी से ही चालू होती है, हल्की जैसे स्टार्टिंग होती है ना सर्दी, बस सर्दी जैसे अगर लग गई वो ठंड वगैरह लग गई, जुकाम वगैरह हो गई, तो बस वो फिर वो खांसी बाकी सब ठीक हो जाएगा, वो ठीक हो जुकाम- जाएगी, वो खांसी नहीं रुक जाती। आप कफ सिरप से कितना ही पी लो, लेकिन वो खांसी नहीं जाएगी। कफ एग्रेवेशन। अब आपने 2 बात बोली है मेरे को, एक तो मौसम सर्दियों का आपको जरूर खांसी देके जाएगा, हाँ, एक बोला मौसम चेंज, ये भी पक्की बात है क्या? हर मौसम चेंज में होगा क्या? नहीं हर मौसम नहीं, खाली विंटर वाले में। 2-3 साल से हो रही है मौसम चेंज मत बोलो, खाली सर्दियाँ। जब सर्दियाँ आती है तो खांसी। हाँ, हाँ, गर्मी सर्दी, ठीक रहती है। हाँ सर्दी तो कोई में। मतलब ही गर्मी में नहीं। ठीक रहती है। मौसम चेंज का मतलब क्या होता है? हाँ, कि जैसे कि अभी मार्च के अंदर मौसम चेंज होगा, फेब में हो जाएगा बसंत हाँ, पंचमी हाँ, से। हाँ, बसंत पंचमी से क्या होगा, हम सर्दियों से गर्मियों की तरफ चले हाँ, हाँ। उस समय होता है कि नहीं उस वक्त नहीं होता। फिर मत बोलो, लाइन ही गलत है। मौसम चेंज का मतलब है कि चेंज ऑफ टेम्परेचर आपको परेशान करता है, सर्दी से गर्मी, गर्मी से सर्दी, ऐसा नहीं है। आप तो विंटर्स में एंटर हो गए और खांसी शुरू हो जाएगी। खांसी का होने का बहाना कुछ भी हो सकता है, गला दर्द हो सकता है, जुकाम हो सकता है, वो सब चला जाएगा और खांसी रह जाएगी। और खांसी सूखी होती है अक्सर, हाँ, सूखी रहती है। ये। और खांसी चलने का वक्त भी है क्या कोई? हाँ, जैसे लेटेंगे करेंगे या तो जब ज़्यादा चलेगी, या जैसे किसी की चीज़ की स्मेल आई तेज तो फिर वो रुकती नहीं, फिर वो स्मेल, अच्छी स्मेल, गंदी स्मेल? वो तो खुशबू की कोई चीज़ होगी अगरबत्ती है, हाँ, कोई जला हाँ, के सेंट परफ्यूम लगा तो भी हो जाएगा ना? हाँ। अब जैसे रात को सो गए, अब सुबह 4 बजे अचानक ही से तो खांसी चालू हो गई। सो रहे तो वो ड्यूरिंग अपना हाँ, ड्यूरिंग भी हो जाती है।
हाँ तो आज हुई है, बहुत ज्यादा हुई है, बहुत लंबे मतलब परेशान नींद हुए में हैं। हुआ फुल और हाँ, खांसी की हाँ। वजह से उठना पड़ेगा। हाँ मस्ट अवेक। और कौन कौन सी कंडीशन है जो खांसी बढ़ेगी, याद करके बताओ। मैं बोलूं, सोना बैठना उठना लेटना खाना पीना सुबह शाम रात दोपहर ठंडा गर्म हवा पानी धूप दोपहर अड़ोसी पड़ोसी ये वो हवा ट्रैफिक कहीं बाहर आना जाना धूप, ये सब चीज़ें प्रभावित करती हैं इंसान को। और दूसरे कारण भी हैं, ये तो फिजिकल कॉज है। कोई मेंटल कॉज भी देखा है क्या? गुस्सा हंसना रोना, कोई गंदी खबर अच्छी खबर, कोई एक्साइटमेंट, 2 करोड़ नहीं की उससे लॉटरी लग खांसी गई, नहीं होती गौरव भाई। 2 करोड़ की लॉटरी लग गई, इस तरह की कोई भी विचार आपको करता है क्या? कहाँ? नहीं है? ऐसा तो कुछ नहीं। कुछ नोट नहीं है ना? इनके क्या 2007 में हमारे बालक हुआ, हम्म। उस समय इनका ब्लडिंग खूब ज्यादा हुई। ड्यूरिंग, हाँ उस समय में, मतलब डिलीवर हुआ जब? हाँ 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 उससे पहले ही तो स्टार्टिंग यानी उसके लगी थी 9 के, तो उससे पहले ही ब्लीडिंग चालू हो गई थी। तो उस डॉक्टर ने बोला ये ऑपरेट करवाना पड़ेगा फिर आपको। तो ये तो ऑपरेशन हुआ। तो ऑपरेशन का क्या कोई तकलीफ बताई थी क्या? नहीं खाली ब्लीडिंग चालू हो गई थी। स्टार्ट यानी 9 के 7 दिन ही हुए थे खाली। बाकी सारी रिपोर्टें नॉर्मल नॉर्मल चल पहले रही थी। से? हाँ फर्स्ट बेटी थी जो नॉर्मल हुई थी। हम्म। मतलब 2007 से परेशान होने लगी है। हाँ पहली बेटी कब हुई थी सर? 5 में। वो तो नॉर्मल डिलीवरी हाँ है। वो नॉर्मल डिलीवरी। हाँ तो ब्लीडिंग ज़्यादा हो गई थी तो कैसा? तो वो नहीं यानी रात के नहीं इसने पूरे रात भर ब्लीडिंग होती रही। सुबह जाके वो 4 बजे उन्होंने करा भाई हाँ इसके बहुत हद से ज़्यादा हो गए। तो फिर उन्होंने ऑपरेशन करा। ऑपरेशन करने के बाद फिर वो ब्लड की कमी आ गई। फिर ब्लड चढ़ाया। उसके 6-7 महीने ही हुए थे कि भाई फिर वो पीलिया हो गई, शिकायत हो गई। फिर उससे और ज़्यादा वीकनेस आ गई। ट्रांसफ्यूजन, फिर पीलिया हो गया, हम्म। फिर बस फिर ये एनीमिया खून फिर की कमी हो गई, वो खून की पढ़ाई कमी नहीं। हो गई। फिर वो उसके बाद तो बेनी घटते ही वैसे ही रहा। अच्छा, अब कितना आता है आपका एचपी? अभी तो टेस्ट नहीं करा मैंने। फिर भी कोई रिसेंट बात, मतलब साल 2 साल, ये तो 7 की बात है ना? 7 के 8 के आसपास ही था, इतना ही था 7। तो तभी कराया था ब्लड जांच भी नहीं कराई उसके बाद? नहीं करवाई अभी, उसके बाद तो नहीं करवाई कभी ब्लड में इंक्रीमेंट आया ही नहीं क्या? नहीं, क्योंकि नहीं वो इसलिए नहीं है क्योंकि अभी भी सब टाइमिंग ठीक नहीं है। टाइमिंग मेरा इतना आता है से यानी ओवरफ्लो ही आता है। क्या होता है टाइमिंग में? जैसे फर्स्ट दिन भी होएगा तो भी बहुत पहले तो तारीख बता दो, पिछले देखो यहाँ से शुरू करो। टाइमिंग की। पहले यानी इसमें आया था नवंबर में 29 को आया था और अभी आया है 23 को। 23 लिखेंगे। 12 और ये 29 थी। यही चलता है क्या? नहीं आगे आता है इससे, यानी जैसे 29 नवंबर आया ना, हाँ तो पहले ही आ जाएगा। 7 दिन पहले ऐसे आ जाता है। कभी 10 दिन में आ गया। 21 दिन। हाँ 21 दिन। हाँ बस लगभग 21 दिन में साइकिल रिपीट, 3 सप्ताह। हाँ यानी कई बार तो होता है कि 15 दिन में रिपीट आ जाता है। तो एक तो फ्रीक्वेंट, अर्ली, सबसे कम 15 दिन में देखे हैं आपने? हाँ हुआ है ना। रिटर्न होने के हाँ सबसे कम 15 दिन। हाँ आप भी रहते हो ऊपर बैठे, सबसे कम 15 दिन ही देखे ना, या उससे भी कम में आ गई? नहीं 15 दिन, यानी 15 दिन होते ही आ जाता है। कई नहीं हर बार नहीं हो रहा, हर कभी बार नहीं 21 हो दिन रहा। में, हाँ हर बार 15 नहीं से हो 22 दिन के अंदर आती है माँ। रहा। हाँ ठीक है। हाँ फिर हमने इसकी जांच भी कराई डॉक्टर। ये कब से होने लगा है? डिलीवरी के बाद? हाँ ये सब हाँ, साथ के बाद से सब हुआ है सब डिलीवरी कुछ। के बाद। आफ्टर डिलीवरी। हाँ तो अंदर गांठें बताई डॉक्टर ने हमें, अच्छा, तो उसकी भी दवाइयाँ ली हैं। है ठीक है। अभी भी है। उसने पर बोला, बहुत अब बोला कि अब मतलब मामूली है। दवाइयाँ ली थी मैंने, उसकी तो थोड़ा कम हो गई बोले वो। क्या फाइब्रॉइड थी, सिस्ट हाँ थी? फाइब्रॉइड्स। यूएसजी। तो फिर क्या होता है साहब? हाँ 15 दिन में आ गई, 23 तारीख को महावारी आ गई जैसे। हाँ बताओ अब क्या रहता है उसका?
वही टाइम तो फुल रहता है नहीं, आप दिन में 4 या 5 बार चेंज करना पड़ता है। 4-5 पैड्स। थकान रहती है बहुत भयंकर। थकान, पेट में दर्द भी रहता है इससे बहुत ज़्यादा। पेट दर्द। बस ये, और तो कुछ क्या करते हो आप फिर उससे? कुछ नहीं करती तो जब तक होता है सहन करती हूँ, दवाई वगैरह तो कुछ लेती नहीं। सहन करती हो? और उसने जो डॉक्टर ने नहीं था उसने ये फाइब्रॉइड्स की बताई थी उस वक्त, उसने बोला ये गोली है, अगर आपको ज़्यादा ही आए तो ये गोली ले लिया करो। तो लेते हो? हाँ, तो अगर मेरे को लगता है बहुत ज़्यादा ये हो रही है, हंसी नहीं रुक नहीं रही, तो फिर मैं गोली ले लेती हूँ। उसने बोला था आप शुरू में ले लो, हाँ, लेकिन ये कोशिश करती है ऐसे हो जाए ऐसे हो जाए, फिर लास्ट में जाकर लेती है जब बिल्कुल बस की नहीं है, तब जाके फिर गोली ले। वीकनेस को समझो, बस में नहीं लेती। वीकनेस तो जबरदस्त है, कभी चक्कर आ जाए, थकान हो जाए। इस वीकनेस को समझो पहले, वो जनरल वीकनेस की बात की। ये जो वीकनेस, थकान, सॉरी, इसको क्या बोलते हो? थकान मतलब कैसे, क्या क्या लक्षण है आपके थकान के? मतलब आपको कैसे लगता है कि मैं थक गई, सांस नहीं आती? नहीं इस दौरान की बात कर रहा हूँ, पीरियड्स के दौरान। पीरियड्स के वक्त वो हाथ पैरों में दर्द वगैरह होने लग जाता है, कमर वगैरह ऐसे बिल्कुल ऐसा लगता है कि भाई थोड़ी देर बाद रेस्ट कर लो या तो शरीर को बस, और तो कुछ कर लो तो थोड़ी देर रेस्ट, फिर उठो। नहीं तो उठने का मन ही नहीं करता है। फिर वो लगता है कि भाई हाँ थोड़ी वो गई, वो फिर तो यानी हाथ पैर वो बिल्कुल वैसे हो जाते हैं नॉर्मल, यानी हिम्मत नहीं रहती आप थोड़ी देर और रेस्ट ज़्यादा ही हो जाता है फिर वहाँ, इसीलिए। और उठ जाओ तो करने लग जाओ कोई, तो करना ही पड़ता है। फिर क्या होगा? नहीं, वो तो ऐसा तो कुछ ही नहीं, चलते रहते हुए रूटीन तो करना ही है ना, धीरे धीरे। अच्छा, ठीक है। तो ये माहवारी की कहानी है 2007 के बाद, आफ्टर 2007। उससे पहले माहवारी में कोई शिकायत नहीं थी? नहीं, उससे पहले नियम से आ रही थी माहवारी। हाँ, किस उम्र में शुरू हुई थी आपकी माहवारी? 15 में हो गई थी। लेट हुई? 15 के आसपास हुई थी। हाँ, मतलब सही लगा आपको? ऐसे लगा नहीं आपके साथ वालों से लेट थे आप? नहीं ऐसा तो कुछ नहीं लगा। ठीक है। बाल झड़ने लगे उससे, पीले होने के बाद से झड़ने लग गए, पीलिया हो गया था उसके बाद बाल तो यानी बहुत ज़्यादा झड़ने लग गए थे। बालों की दवाई दिखा ली, कई जगह ले ली, और ये चेहरे पर ये झाइयाँ हो गई बड़ी। उसके बाद ये ब्लड की कमी आई, उसके बाद ये चेहरे पे दोनों तरफ ही ये हो गए। इसके लिए भी दिखा दो। इसके लिए दिखा दिया, दिखाया इसको तो जब तक शरीर अंदर से सही नहीं होगा। तो माहवारी की तो इतनी है बात, फ्लो बता दिया आपने मेरे को। फ्लो कैसे खत्म होता है? अब एक बात और सुनो, स्पॉट्स भी गिरते हैं पहले नहीं, अभी जैसे फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों दिनों में ही गिरते हैं, थक के गिरते हैं। डार्क है क्या तब के? हाँ, बिल्कुल डार्क। और ब्लड जो है वो तो ब्राइट रेड है? नहीं, वो भी डार्क ही रहता है। वो भी डार्क है? हाँ, मरून हाँ, मैरून कलर या काला? काला तो फर्स्ट सेकंड में रहता है, फिर थोड़ा वो हो जाता है। तो डार्क ही है मतलब? डार्क ही है पूरा, हाँ डार्क है। डार्क ब्लैक ब्राउन। अभी खांसी बस रुकेगी नहीं, अभी जबरदस्ती ये चली जाएगी। रुक गई ना? वो तो जबरदस्ती कर रखा है इसलिए। इस जबरदस्ती रोक रही है। फोर्सफुल खांसी आती है, हाँ, प्रेशर लेके आती है। हाँ, प्रेशर, ये सारा शरीर अंदर से ही होता है। सफेद पानी? वो तो नहीं है, वो तो बाई चांस कभी कभी वैसे रहता है ना।
कब्ज रहती है, कब्ज बहुत ज़्यादा उसके रहती लिए है। बताओ। क्या होता है कब्ज में? कब्ज में यानी फ्रेश नहीं हो पाती, और और जैसे अगर रूटीन चेंज हो गया थोड़ा और हल्का वो, तो फिर वो पूरे दिन ही नहीं जा सकते आप। मतलब रेगुलर मोशन नहीं होता है क्या आपको? नहीं, ऐसा तो नहीं है। रेगुलर होता है क्या मोशन? हाँ, हो जाता है वो तो, लेकिन कभी कभार ही है, बाई चांस। नहीं, मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ, रोज जाते हो मोशन आप? कभी कभी कॉन्स्टिपेशन हो जाता है। हाँ, लेकिन कभी कभी की संख्या ज्यादा है, हैं? कभी कभी की संख्या ज्यादा है। महीने में कितनी बार हो जाता है कॉन्स्टिपेशन? हो जाता है 4-5 बार तो हो ही जाता है। तो इसमें जाने की हाजत नहीं होगी। एक तो कब्जी होती है, अच्छा। एक कब्जी जान हार्ड होता है मोशन, एक कब्जी होती है बार बार जाना पड़ता है। क्या होता है आपको? हार्ड हो जाता है। गौरव जी को दवाई हाँ गौरव जी को दवाई लिख के दी थी ना, हाँ दोस्त के लिए कोई हाँ जी, हाँ सर। साबल सबा साबल आता है ना? हाँ हाँ, सालन है। हम्म। यूरिन ठीक है? हाँ खांसी के वक्त यूरिन हो जाता है क्या? हाँ, ये चेंज हो वेदर का इनवॉलेंट्री यूरिनेशन। वैसे रूटीन में यूरिन ठीक है ना? हाँ, रूटीन में तो ठीक। नींद कैसी है? नींद तो मेरे को कम आती है। कैसे पता चलता है? यानी किसी ऐसे आवाज़ हुई है तो नींद खुल जाती है, उसको आँख बंद वैसे ही होती है, लेकिन नींद नहीं आती अच्छी तरह। जल्दी खुल जाती है नींद, आँख आवाज़ होती है कुछ चीज़। ये तो अलग बात है, नींद कम आने की बात नहीं है, तो जल्दी खुलने की बात है। हाँ, तो वैसे नहीं आ पाती नींद भाई, जैसे गहरी नींद आ रही हो, बस ऐसे सोते रहो, बस ये लगता है। उस वजह से कई बार परेशान हो जाती है। जैसे सारी रात सो गए तो मुझे तो लेटते तो नहीं आती गली, और इससे नींद नहीं आएगी, फिर सुबह उठ के परेशान होगी कि आप सो गए, मैं सारी रात नहीं देखा। मैं कभी इसका तुम्हें क्या बता सकता। ये क्या है, ये जलन है क्या? तो 100 जागे तो उसको खुद को लगता है मेरे को नींद ही नहीं आ रही, क्या करें। क्या करते हो नींद नहीं आती? कुछ ही नहीं, बस अब नींद रात को तो क्या करें, बैठ जागते रहे या फिर नाक बंद करके हाँ नींद आने की कोशिश करें, नाक बंद करके? आँख बंद करके। अच्छा, हाँ। चिंता फिक्र ज्यादा करती है जरा सी। चिंता नहीं की है आपको? किसी शेर भी क्यों चीज़ लगा है की। क्या आपको? है शेर में लगा रखा है पैसा? नहीं, ये तो इनका कहना लिखा है, आप लिखोगे जब लिखूंगा, हाँ। लिखूंगा नहीं। ऐसे कोई चिंता नहीं है। अच्छा, वैसे कौन सी? ऐसे कुछ ही नहीं है, वैसे भी नहीं तो कैसे? हो ही जाती है, तो अब ऐसे ही सोच विचार करने लग जाते हैं, बच्चों के बारे में सोच रहे या किसी बारे में भी सोच। बच्चे क्या हो रहे हैं आपके? बच्चे तो कॉलेज में हैं दोनों। फिर क्या सोच रहे हो? भाई क्या होगा, क्या पास होंगे, फेल होंगे, क्या करेंगे जीवन में, कहना नहीं मान रहे, सुन नहीं रहे। मतलब एक जो जीवन में धैर्य होता है ना, वो नहीं है। वैसे क्षमता खूब है, भले कितना ही दर्द हो जाए, कुछ भी हो जाए, रुकेगी नहीं, करती रहेगी जब तक खुद ही नहीं पड़ जाए। और वैसे स्वभाव में ऐसा है कि भाई जरा सा भी कुछ हो गया तो क्यों हो गया, कैसे हो गया, बस वो वाली बात। क्या कर रहे हैं जो बच्चे? कहना नहीं कर रहे क्या? ऐसे तो मानते कहना तो ऐसे तो मानते। 2007 में जब डिलीवरी हुई तो पहली तो लड़की हो गई थी, हाँ, दूसरी लड़का हुआ। वो तो हुआ ना, हाँ, और नहीं होता तो? नहीं होता तो वो तो 2 ही बच्चे करते हो, क्या। 2 ही करते हैं, ये तो पक्की बात है। क्यों? अब वो तो क्या बता सकती हूँ। किसने डिसाइड किया 2 ही करते? एक तीसरा भी था, उसको अपन किसको कहते हैं, हाँ। वो ही बताओ। बताया नहीं क्वेश्चन आपको? एक अबॉर्शन भी हुआ है। बोलो सन, बोलो। बीच में ही था, इसके बीच में ही था। 8 या 9 है, नहीं, 8 बाद हो गई, 8 मिनट। तो बाद में हुआ था। हाँ, नहीं, ऑपरेशन पहले करवा लिया था माधव के टाइम।
नहीं नहीं, लेट बाद में कराया था, ऑपरेशन बाद में करवाया 7 के बाद ही था, यानी 9 के आसपास करवाया था। गोली गोली ली थी? गोली ली थी। सर्टिफिकेट। और 2000 और वो कब कराई ट्यूबेक्टोमी? एक है नाम इसका, हाँ ट्यूबेक्टोमी ऑपरेशन। ये करवाया था मैंने 11 के आसपास करवा लिया था, 11 में करवाया था। तो इन दोनों का कोई प्रभाव नहीं है क्या आपकी उस पर? ये 7 के बाद ही जानी शुरू हुई है? हाँ 7 के बाद हुई, तभी तो फिर मैंने, डॉक्टर ने बोला भाई आप ब्लीडिंग उस वक्त हो रही थी ना, मेरे टाइम में ज़्यादा ही आता, तो डॉक्टर ने बोला आप ऑपरेशन करवा लो इससे बढ़िया। तो मैंने ऑपरेशन भी करा लिया, लेकिन वो तो रूटीन तो वैसा ही रहा। अच्छा, इसलिए कराए थे आपने? मेट्रोरेजिया। अब डॉक्टर तो बोलते हैं भाई आप बच्चेदानी निकलवा लो, बस यही है। अच्छा, एडवाइस फॉर हिस्टेरेक्टोमी कि अभी तो उम्र कम है तो आप दवाई लेके चलाते रहो, फिर थोड़ा सा बढ़ जाए तो फिर निकलवा लो। तो साहब ये बच्चा अगर लड़की हो जाती तो कोई दिक्कत थी क्या आपको इससे? नहीं, कोई दिक्कत नहीं थी। किसको थी दिक्कत? किसी को भी नहीं दिक्कत। इस बात से किसको दिक्कत हो सकती थी क्या? क्या लड़की? 2007 का समय पुराना था, अभी तो फिर नया हो गया ना समय। हर साल में विचारधारा बदलती है समाज की। उस समाज के हिसाब से आपको दिक्कत थी क्या कि लड़का ही हो? आपके दिमाग में लड़का घूम रहा था क्या? नहीं नहीं, आपके दिमाग में कोई प्रेशर भी नहीं था जैसे अपने होता है ना हिंदू? हाँ होता है। नहीं है आपकी कोई सासू वासू का प्रेशर? नहीं, कुछ ही नहीं है सारा। सासू तो बिल्कुल फ्री है मतलब उनको तो कोई मतलब नहीं है। आप ये जाने 2 बहू हैं, योगेश आते हैं ना, हम 2 भाई हैं। अच्छा, तो बस उन मम्मी को तुम्हारे को कोई मतलब नहीं है, ये जाने इनका काम जाने, उनका तो टाइम पे भोजन आ जाए और नाश्ता आ जाए, बस बाकी तुम जानो तुम्हारा काम जाने, क्या करना है क्या नहीं करना। और बताओ कोई मानसिक तनाव? हाँ मानसिक तनाव ना ही रहता है बस जीभ देखो आप, पूरा मुंह इसका मतलब पूरा मुंह ऊपर यानी छिल रहा है, नहीं ऐसा लग रहा है ये छाले हो रहे जैसे पूरे मुंह पे। इम्प्रिंट्स ऑफ टीथ, राइट टंग, अल्सर। ये वो वापस देखो। ठीक है, बोलो। कट गया था ना इधर भी। हाँ ये तो इधर दोनों तरफ से छिले हुए, इधर गाल की तरफ, इधर दोनों तरफ से, और पूरी जीभ पे स्पॉट्स यही हो गए थे कि अब जैसे कब्जी हो गई ना, तो कब्जी से फिर वो पूरा मुंह पे वहाँ से आ जाता है हमेशा? हाँ कब्जी होती है। कब्जी में ज्यादा बटके भी आते हैं आपके? हाँ आते हैं ना। हैं? हाँ बोलते बोलते भी आ जाएंगे? हाँ, इधर जो खाना वाना खा रहे हैं तो खाते खाते भी आ जाता है बीच में। बाइटिंग, चिक्स। मानसिक तनाव बोलो, क्या होता है मानसिक तनाव? मानसिक तनाव ऐसा कुछ नहीं है, सोच नहीं, लेके वही जाते हैं भाई कोई हाँ, भी बात हाँ, में, भाई ज़्यादा समय हो जाता है मेरे अलावा, जैसे मेरे कुछ कर रही हूँ और वो नहीं होता तो फिर खुद को ऐसा लगता है भाई क्यों नहीं हो रहा है काम। मेरे अलावा क्या बोला? मेरे से मैं कुछ कर रही हूँ और वो नहीं हो पाता है ना काम, जैसे तो फिर खुद को ऐसा लगता है कि नहीं। जैसे बच्चे पढ़ ही नहीं रहे तो क्यों नहीं पढ़ रहे ये, मैं कह रही हूँ इतना कह रही हूँ, ये समझ नहीं रहे, मान ही नहीं रहे, और बस फिर उस बात का ही तनाव ले लिया अपन ने सर में, और बस उसी को घुमा जा रहे, सारे दिन उसी को घुमा रहे। शाम को आए अपन मिले तो उसका प्रभाव मुझे पता लग रहा है भाई इसी वजह से हो रही है। क्या होता है, क्या दिखता है? वही गुस्सा तनाव, भाई ये कहना नहीं मान रहे, ये पढ़ नहीं रहे हैं, आप कुछ कहते नहीं हो, ये है वो है, वही मतलब। लेकिन मैं कहता हूँ भाई उनका काम, अपना काम कहना है, करना नहीं करना वो बच्चों का है। तो आप क्या उम्मीद है क्या आपको उनसे कुछ? उम्मीद तो क्या, वो जितने भाई खुद के पैरों पे अच्छे तरह खड़े हो जाए दोनों, और तो यही उम्मीद है। तू चल नहीं पा रहे क्या? चल रहे हैं भाई, पढ़ लिख के अच्छे, वो कुछ भी हो खड़े हो रहे हैं बच्चे। भाई बेटी की ज़्यादा चीज़ है कि भाई वो थोड़ी अपने उससे अनुसार हो जाए, कुछ करने लग जाए तो बढ़िया रहे।
आगे भविष्य। आप क्या कर रहे थे मैंने शादी तो के कुछ ही नहीं, मैंने तो हाउस वाइफ ही हूँ। टाइम? जीवन संकट में क्या आपका? नहीं, संकट में तो कुछ ही नहीं तो उसका कैसे संकट में होगा? है भाई। अब वही है, संकट में आने वाले समय में तो लगता ही है ना भाई, हाँ कुछ तो घटती। आने वाले समय में किससे नकल कर रहे हो आप? नकल तो किसी से नहीं कर रहे। भाई किसी की बच्ची है वैसे नहीं, आपके आइडियल लोगों के दिमाग में? नहीं, नहीं, ऐसा कोई अभी है नहीं ऐसे पास हाथ में जो कोई भी उसकी, ऐसा तो कुछ नहीं। गुस्सा तो आता ही है। क्या करते हो जी गुस्से में? गुस्से में कुछ ही नहीं, बस चुप रहती हूँ। अच्छा, यही क्या गुस्सा? चुप हो जाना? हाँ बस, और कुछ नहीं। इसी को गुस्सा बोलते हो क्या? ठीक। किसी को नहीं बोलते? कोई बात। वो इनको ही बोलती हूँ बस, ज़्यादा बता देती भाई हाँ ये, और तो कुछ किसी को नहीं बोलती मैं। किसी से शेयर ऐसे नहीं करती भाई। वही मैं कुछ जबरदस्ती ज़्यादा- पूछूं जब ऐसे मैं किसी को बताती नहीं हाँ मेरे को गुस्सा आ रहा है या कुछ हो रहा है। अकेले रहना पसंद है सबके साथ? नहीं, सबके साथ ही है। सपने? सपने अपने तो नहीं आते ऐसे कुछ। नहीं आते? पर आते तो वो तो अब वो तो भूल जाते सपने तो। हाँ तो कोई बात नहीं, मतलब याद है क्या कोई? ऐसे पूछो। नहीं। मौसम कौन सा सुहाना है, सर्दी गर्मी? ऐसे तो सर्दी अच्छी लगती है। पसीना आता है, कम इतना नहीं आता लेकिन आता है। मुंह ढक के सोते हो कि रात को? नहीं। पियर में सब ठीक है? हाँ, कोई परेशानी उधर से? परेशानी तो कुछ ही नहीं है। नहीं कोई? वो सामान्य जो सबकी चलती होती रहती है। क्या? वही भाभियां भाई, उन तक कहना नहीं मान रही, कोई क्या नहीं कर रही, उसका तनाव तो रहता ही है। बाकी और वैसे दोनों साले सास ससुर वगैरह सब बढ़िया है, सब कोई दिक्कत नहीं। इधर कोई कलेश जेठानी जेठानी? नहीं। कैसे रहते हो बिना लड़ाई? हाँ, ये अच्छा प्रश्न है। लड़ाई तो कभी की नहीं मैंने। क्यों? तो ऐसे कुछ पर खुद को ही नहीं है लगा, तो वैसे बचपन से ही कुछ ऐसा कभी करा ही नहीं था। आज बड़े होते नहीं हुआ, शादी वादी कौन सी करी। शायद मतलब लड़ाई का मतलब ये नहीं है कि वही हाँ। तलवार निकल जाएगी, पर शिकायतें जो होती ना खैर करती नहीं। होती तो भी नहीं करती। हाँ, नहीं करती। कारण? पता नहीं, मेरे को कोई लगता नहीं कि मैं किसी ऐसे जो खुद में ही हो जाता है भाई, हाँ एडजस्टमेंट कर लेती हूँ। मतलब परिवार वाले रिश्तेदार नातेदार सब तारीफ करते हैं, नहीं बहू तो बजे ये चीज हो जाए जी, लेकिन ये खुद किसी को कुछ नहीं कहेगी। चाहे कितना ही काम कर ले, कुछ ही हो जाए, खुद ही कर लेगी, पर उसको सामने वाले को नहीं कहेगी। तो वो तो सवा है जेठानी है, जेठानी है, देवरानी है? जिठानी है। फिर तो करोगे ही ना आप। नहीं वही नहीं, कहीं हो पियर में जाएगी तो भी, कहीं भी जाए, कोई कुछ भी कह दे कर ले तो काम मतलब खुद ही चल के आगे चल के सारा कर लेगी। भाई वैसे भी छोटी है तो फिर थोड़ा ज्यादा देखता है, है। वो तो मदद करा ही देती है हाँ, जितनी कराए। लेकिन वो मेरे को नहीं है कि मैं नहीं कराऊँ, तो मैं वैसे सबसे वही मिलके ही चलती हूँ। क्यों, नुकसान है कि मिलके नहीं चलना? नहीं, नुकसान नहीं है ना। नहीं, मिलके नहीं चलने में नुकसान है क्या? नहीं, ऐसा तो कुछ ही नहीं है। अच्छा। याददाश्त? याददाश्त तो सही है। तो आपके जीवन में ऐसी कोई बात नहीं है जो अटकी हुई है दिमाग में, बच्चों की करियर को लेके, उसके अलावा? नहीं, ऐसे तो कुछ नहीं अटकी। किसी का कोई अपमान सम्मान, दुख दहशत सदमा डर दर्द, कोई भी बात जो कोई ऐसी बात है जो आप किसी को बोलना चाहते हो, बोल नहीं पा रहे? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। नहीं ऐसी बहुत सारी होगी।
रोने में कैसे हो? रोने में तो आंसू आ जाते हैं जल्दी। वही बोलना है आपका, वही प्रतिरोध है आपका बस। हाँ, तो वो मैं किसी सामने नहीं दर्शाती तो नहीं। कैसे रोगे? कोना पकड़ के? कौन ना पकड़ेगा वो तो खुद को लगेगा तो वो अपने आप ही आ जाते हैं आंसू। हाँ तो बताओ ऐसी कौन कौन सी शिकायत है जो आप किसी को बता ही नहीं पाए? ऐसे शिकायत ऐसा कुछ नहीं होता भाई, बाई चांस ही कभी कुछ ऐसा लगता है खुद को भाई, तो वो हो जाता है। क्या? और वो तो आप वो बातें कोई भी बात लगती है भाई आपस में होती है करती है तो ही होता है ऐसा। तो वही तो बोल रहा हूँ मैं, वही तो पूछ रहा अब हूँ। ऐसे तो मेरे को ये कोई याद नहीं है। किसको अपना अपमान किसको याद नहीं है, सम्मान किसको याद नहीं है? मेरे को तो सारे अवार्ड याद है। अवार्ड नहीं मिला ना तो बुराइयां मिली, बुराई तो नहीं दी किसी ने भी अभी तक। तो कमियां, नहीं कमियां भी नहीं। तो फिर क्या कह रहे हैं? ऐसे ही जैसे बच्चों को डांटा बोला फिर बच्चे बोल गए, तो बस वही बात लग गई मन में कि इसने कैसे बोला, मैं इसको समझाऊंगा ये मुझे समझाएगी। फिर क्या वो लगता है भाई हाँ ये जैसे अब बच्चे अब समझाए नहीं समझते तो फिर वो लगता है भाई अब इतने बड़े हो गए थे अपन को समझाने लग गए, तब लगता है थोड़ा सा। अच्छा, ये इतने बड़े हो गए कि अपने को समझाना। फिर उसी बात को सारे दिन लेकर चलती रहेगी बस। फिर मैं कहता हूँ छोड़नी चाहिए, बात हो गई चल कोई बात नहीं छोड़ दो इसको, फिर नए सिरे से चालू हो जाओगे जो मेरे से नहीं छूटती। तो ऐसे तो बहुत सारा कबाड़ भर रखा हुआ आपने अपने सीने में, दिमाग में। हाँ ये बात सही है। नहीं तो इतना तो फिर भरूंगी तो फिर मैं चलूंगी कैसे निकालना भी तो पड़ेगा उसको। कैसे निकाल रहा है वही पूछ। निकाल तो वो तो फिर भूलना ही पड़ता है उसको। अच्छा, अब आपको आता है कैसे करते हैं? भूलना कैसे होता है? मतलब मैं चाहता हूँ ये भूल जाऊँ। अब वो तो वो ये निकाल आगे उसी नए दौर से चलो काम कर देते भाई, चलो उसको निकालना है कैसे नहीं कैसे। कहाँ तक पड़ेगा? मैं फाइनल किया मैं। इनसे सही है ट्यूनिंग आपकी? हाँ। कोई कलेश नहीं होगा भी तो थोड़ी बताओगे? नहीं कुछ ही नहीं है। नहीं अगली बार अकेली जाएगी पूछ के। नहीं सेक्सुअल लाइफ नॉर्मल? हाँ। नमक कैसा खाता है? तीखा नहीं खाती, ठीक खाती हूँ। मीठा? मीठा तो खाती हूँ। दो 2007 में कब हुई थी डिलीवरी? मार्च में। अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर, सर्दी आ गई, खांसी हुई थी? नहीं उस वक्त तो नहीं थी। तो हो जानी चाहिए। नहीं थी, ये तो भी 3-4 साल से हुई है खांसी तो। हाँ ये और कमियां 2007 से लगातार, एनीमिया, खून की कमी, पीलिया हो गया, फिर बाल झड़ने लग गए, कभी क्या वो सब हो रहा है, कमजोरी थकान वो सब तब से है, ये तो नया जुड़ तो ये गया। निशान